गणेशाय नमः। मित्रों, खाना पचाने के लिए ज्योतिष का उपाय। मैं आज आपको खाने को पचाने के लिए एक ज्योतिष का उपाय बता रहा हूँ। इस उपाय के करने से आपका भोजन अगर पेट में है और आपको तुरंत कोई दवा नहीं मिल रही है तो इस उपाय के द्वारा अपने भोजन को पचा सकते हैं। पेट में किसी भी प्रकार का कष्ट, पीड़ा, वायु, इसका कारण कफ होता है और मंगल के अशुभ प्रभाव के कारण से कफ और अजीर्ण रोग की उत्पत्ति होती है। अजीर्ण रोग के कारण पेट भरा भरा भारी लगता है, खट्टी डकारें आती है, जिसके कारण बेचैनी रहती है और इससे मनुष्य काफ़ी पीड़ा महसूस होता है। अब आपको करना ये है कि जिस मंगलवार को चित्रा नक्षत्र हो उस दिन जल में गुड़ 250 ग्राम या गुड़ की बनी हुई मिठाई या सामग्री प्रवाहित करें। जल बहता हुआ होना चाहिए। इस उपाय को आप 7 बार करें और इसके करने से आपके पेट में अजीर्ण की समस्या, गैस की समस्या ये ठीक हो जाएगी। इस उपाय को सिर्फ 7 बार करें। इसके करने से आपको काफ़ी इस रोग से मुक्ति मिलेगी। अब जब भी कोई शुभ दिन आए, नवरात्र आए, वर्ष में 4 नवरात्र आते हैं, चारों में किसी भी नवरात्र में इस मंत्र की 10 माला जपे। माला सफ़ेद रंग की हो। अंतिम दिन गोबर के उपले से, चंदन के बूरे से इसकी 108 आहुति दे और इस मंत्र को सिद्ध करें। इस मंत्र को सिद्ध करने के बाद आप इस मंत्र के द्वारा किसी भी व्यक्ति को उदर पीड़ा को ठीक कर सकते हैं और स्वयं भी इस रोग से मुक्ति पा सकते हैं। अब आपको खुद या किसी दूसरे व्यक्ति को जब उदर पीड़ा हो तो जल में इस मंत्र को 21 बार पढ़कर मंत्रित कर पानी पिला दे। उदर पीड़ा, वायुशूल, गोला आदि दर्द ठीक होगा। मंत्र है नास्तं कदाचिदु पायसी नराहुगम्य स्पष्टीकरोषि सहसा युगपजगन्ति नाभोदरोदर निरुद्ध महाप्रभावा सूर्यातिशायी महिमासि मुनीन्द्रलोके। इस मंत्र को 21 बार पढ़कर किसी को भी पानी पिला दे और उससे यह रोग ठीक हो जाएगा। जय श्री गणेश।